अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स ये हैं फ्रेंच मेलो के प्लांट्स या जिसे ज़ेब्रीना हॉलीहॉक भी कहा जाता है। पूरा सीज़न इन्होंने बहुत हैवी फ्लावरिंग की है और जितने ज़्यादा इस पे फ्लावर्स खिलते हैं उतने ही ज़्यादा इसमें सीड्स भी तैयार होते हैं। इस पर डिटेल वीडियो इसकी केयर की मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। आज मैं बताऊँगी कि इसके सीड्स को हम किस तरह से कलेक्ट करेंगे। इस वक्त देखें तो इसमें बहुत ज़्यादा सीड्स तैयार हो गए हैं ढेरों की तादाद में। इसके एक सीड पॉड में 20 से 25 सीड्स होते हैं और ये देखें ये जो ब्राउन से आपको नज़र आ रहे हैं ये इसके सीड पॉड्स हैं जो कि अब मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं। जब इस तरह से ये ब्राउन हो जाएं तो ही आपने इनको कलेक्ट करना है। ये जो इसके ग्रीन वाले हैं इनको आपने कलेक्ट नहीं करना है, ये इसके कच्चे सीड्स हैं। इनको आप किसी भी कूल और ड्राई प्लेस पर स्टोर कर लें और नेक्स्ट ईयर सितंबर अक्टूबर में दोबारा से इन सीड से न्यू प्लांट्स को ग्रो कर लें।